हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हमारे पास ये आईफोन 7 प्लस आया दोस्तों। तो इसमें दिक्कत ये क्या है कि इसके अंदर माइक में आवाज़ बहुत कम जा रही है और इसकी जो रिंगर है, गानों की आवाज़ है, वो भी बिल्कुल कम आ रही है। तो दोस्तों आज आपको दिखाएंगे इस फ़ोन को हम कैसे ठीक कर सकते हैं खोल के। तो दोस्तों बने रहे वीडियो को कंप्लीट देखना ताकि आपको पता लग सके हम इसमें क्या चीज़ ठीक करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसकी सिम ट्रे वगैरह निकाल लेंगे दोस्तों, तभी इसके हम फ़ोन को खोल सकते हैं। नीचे नट दिए गए होंगे, 2 नट है, उन नटों को भी खोल लेंगे। दोनों नटों को खोलने के बाद इसके फोल्डर को हम अलग कर लेंगे। तो दोस्तों करते हैं इसको फटाफट अलग। तो देखिए जो कि इसके नट है इनको खोल लेते हैं। तो देखिए यहाँ से इसको फोल्डर में अपना ओपनर डाल लेंगे, या अगर नेल है, नाखून है, तो नाखून की मदद से भी कोई फोल्डर को आराम से खोल सकते हैं। तो देखिए जैसे कि हमने एक साइड से खोल लिया, अब दूसरी साइड से इसको खोल के अलग कर लेंगे। थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे और थोड़ा नीचे की तरफ खींच देंगे तो ये बिल्कुल यहाँ से अलग हो जाएगा। इसके लॉक लगे होते हैं। तो ये जो कि फोल्डर हमारा अलग हो चुका है। तो इसके फ़ोन को हमने ऑफ वगैरह कर लिया। अब इसके जो कि इसमें डिस्प्ले के पत्ते वगैरह दिए गए हैं, इनको अलग कर लेंगे। चिमटी की मदद से कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए जैसे कि हम अब कर रहे हैं, चिमटी की मदद से जैसे इसका पत्ता दिख रहा है इसको अलग कर देंगे। तो देखिए हमारा फोल्डर बिल्कुल अलग हो चुका है, जो कि अभी इसको रखते हैं साइड में। तो अब दिखाते हैं आपको जो कि इसके नीचे है। साफ़ करने के लिए हम साफ़ करेंगे इसको पहले एक बार, क्योंकि इसके अंदर डस्ट वगैरह चली जाती है दोस्तों। और इसका ये माइक है, ये भी इससे अलग हुआ पड़ा है, इसके कारण भी इसकी आवाज़ कम जाती होगी, क्योंकि इसमें कभी गिरा होगा जिस कारण ये अलग हो चुका है। अब ये जो कि हमने इसका ये निकाला है, इसमें देखिए कितनी सारी मिट्टी वगैरह गई है, धूल गई हुई है, जिस कारण भी इसकी आवाज़ कम आ रही होगी। और ये इस पर माइक पे भी काफ़ी जम चुकी है। और इसको एक बार माइक को साफ़ कर देंगे। जो इसका ये होल दिख रहा है आपको, सुराख दिख रहा है, इसको यहाँ से खाली कर देंगे ताकि हमारी आवाज़ है बिल्कुल सीधा डायरेक्ट माइक के अंदर जा सके और कहीं भी अड़े ना, रुके ना, जिस वजह से आवाज़ कम जाएगी। और इसको भी हमने साफ़ कर लिया। देखिए थोड़ा बहुत मिट्टी दिख रही है, उसको भी अच्छी तरह और साफ़ कर लेंगे। ये जो कि अब इसको साफ़ कर दिया हमने। ये इसके दिखाते हैं आपको और कितनी डस्ट गई होगी। इसकी जाली को निकाल के दिखाते हैं, जो जाली लगी होती है इसके अंदर। तो ये देखिए दोस्तों, ये जाली हमने निकाल दी है। अब आपको दिख रहा है इस ये बुरी तरह ही फंस चुका है इसके अंदर मिट्टी, जिस कारण की आवाज़ बिल्कुल ही कम जा रही होगी बाहर और अंदर कम आ रही होगी। तो देखिए अब इसको दिखाते हैं और अंदर से तो आपको दिख रहा होगा जैसे कि कितनी मिट्टी गई हुई है। इसको भी साफ़ कर लेंगे यहाँ से, क्योंकि अब खोल तो रखा है, सारे को साफ़ कर देंगे बिल्कुल अच्छी तरह, ताकि हमारा जो माइक है और रिंगर वगैरह होगा जो, उसकी आवाज़ सही तरह बाहर जा सके और माइक के अंदर आवाज़ आ सके, तभी आवाज़ साफ़ सुनेगी। अब ये जो मिट्टी दिख रही है इसको भी चिमटी से खुरच के बिल्कुल साफ़ कर देंगे, निकाल देंगे, क्योंकि इसके अंदर कोई गोंद लगी होगी उस पर भी मिट्टी वगैरह जम जाती है। तो इसको भी अच्छी तरह खुरचेंगे और साफ़ करते रहेंगे दोस्तों। देखिए आपको दिख रहा है अब कितना साफ़ हो चुका है ये। तो इसको थोड़ा बहुत और साफ़ कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों कितना आसान है इसके माइक को ठीक करना, बाकी इसको फिट कर देंगे। ऐसे ही दूसरी साइड वाला जो रिंगर होता है उसमें भी ऐसे मिट्टी गई होगी दोस्तों, उसको भी हम साफ़ कर देंगे। और जो ये माइक हमारा उखड़ा हुआ है, इस पर भी हम कोई ना कोई पेस्ट वगैरह लगा के इसको चिपका देंगे, या कोई भी डबल टेप लगा देंगे पीछे, ताकि माइक बिल्कुल इससे कनेक्ट रहे हड्डी से और अंदर आवाज़ बिल्कुल सही तरह आ सके। जैसे कि हमने यहाँ पे इसको चिपका दिया जो कि ग्लू गम लगा के। तो फोल्डर को एक बार फिट करके दोस्तों चेक कर लेंगे, इसमें आवाज़ सही तरह आ रही है, जा रही है, गाने वगैरह की चेक कर लेंगे दोस्तों। तो इसको भी फटाफट फिट कर देंगे, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ फिट करना। तो दोस्तों देखिए ये फिट हो चुका है। अब इसमें सिम वगैरह डाल के हम चेक करके दिखा देंगे आपको फटाफट कि ये चल रहा है नहीं चल रहा सही तरह। तो दोस्तों जो कि हमने इसको चेक कर लिया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों? अगर पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। जो इस चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को वो भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं दोस्तों, ताकि आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे और आप हर वीडियो की जानकारी प्राप्त करेंगे दोस्तों। बढ़िया बढ़िया वीडियो डालता रहता हूँ मैं, मोबाइल वगैरह की रिपेयर करने वगैरह की दोस्तों। कोई भी स्पीकर करना हो, वॉच करनी हो, हर तरह की वीडियो मैं डालता हूँ दोस्तों। और कोई भी आपका कोई भी कमेंट करे, मुझे बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी डालूँ, मैं उसी चीज़ की वीडियो डालूँ दोस्तों। और आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक जरूर करें दोस्तों। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। जो कि हमारा ये फ़ोन बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब जो कि ये इसके नीचे 2 नट दिए गए हैं, इन नटों को अच्छी तरह कस लेंगे दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए दिल से आपका थैंक यू।